रणजीत सिंह एवेन्यू है, इसके पीछे जस्ट बैक लेन ते सूर्य एनक्लेव एक्सटेंशन 94.97 एकड़ कॉलोनी एक इंप्रूवमेंट ट्रस्ट ने 2011 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਟੀ ਸੀ। ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਸੀ 13 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦਾ ਘਰ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਇੱਥੇ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦਿਲ ਨਾ ਭਰੋ, ਜੇ ਦਿਲ ਆਪਾਂ ਹੀ ਹੌਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਉਮਰ ਦੀ ਜਮਾ ਪੂੰਜੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ। ਇਹ ਕੁਝ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਤੇ ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਨੌਕਰਸ਼ਾਹ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਗਲਤ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੋਖਾ ਹੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਧੋਖਾ ਹੋਇਆ ਸਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਅੱਜ 11 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਹਾਰਡ ਅਨ ਮਨੀ ਤੇ ਪੈਸਾ ਸਾਡਾ ਲਾਇਆ। ਅੱਜ ਵੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਪਲੌਟ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਬਲੌਕ ਨਹੀਂ ਮੰਨੇ, ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਲਾਈਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕਈ ਬਲੌਕ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦਾ ਸਟੇ ਲਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਈਵਨ ਸਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੱਢ ਦਿੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਲੌਕ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਡੀਪ ਬਲੌਕ ਵੀ ਦਿਖਾਵਾਂਗਾ ਜਿੱਥੇ 10-10 ਫੁੱਟ ਪਾਣੀ ਖੜਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੰਨਾ ਗੰਦਾ, ਇੰਨੇ ਇੱਦਾਂ ਇਹ ਹੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੋ ਇੱਥੇ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਡਰੰਮ ਅੱਧੇ ਕੱਟ ਕੇ ਨਾ ਬੋਟਿੰਗ ਸਪੇਸ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ। ਡੀ ਬਲੌਕ ਦਾ 1 ਨੰਬਰ ਕੋਠੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ, 1 ਨੰਬਰ ਪਲੌਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਇੱਥੋਂ। ਆਹ ਡੀ ਬਲੌਕ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੈ ਇੱਥੋਂ, 1 ਨੰਬਰ 356 ਗਜ ਪਲੌਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ 60-70 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਦਿੱਤਾ, 17,000 ਰੁਪਏ ਗਜ ਨਾਲ, 356 ਗਜ ਦਾ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਬਣਦਾ ਹੈ। 1-1 ਪਲੌਟ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੈਸਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਵੀ ਕਿ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਕੋਠੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਸੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੇਖੋ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਕੋਠੀ ਦੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਵਿਚਾਰੇ ਦੀ ਕੀ ਦੁਰਦਸ਼ਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਬਈ, ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਛੱਪੜ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲੋਤੀ ਕੋਠੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਣੀ ਪਈ ਹੈ। ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਵਿਮਿੰਗ ਪੂਲ ਡਿਵੈਲਪ ਕੀਤਾ ਜਲੰਧਰ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪਲਾਟਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਲਾਟ ਹੈਗੇ ਨੇ ਬੇਸਿਕਲੀ, ਕੋਈ ਤਲਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਤਲਾਬ ਦਾ ਰੂਪ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜੋ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੂਰਿਜ਼ਮ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਦੇਖਣ। ਔਰ ਦੇਖੋ ਵਿੱਚ ਬੋਟਸ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੀਲੀ ਪੀਲੀ ਕਿਸ਼ਤੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਆ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੁੰਦਰ ਸੁੰਦਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਿੜੀਆਂ ਔਰ ਬਰਡਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਈਗ੍ਰੇਟਰੀ ਬਰਡਸ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ USA ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਆਈਆਂ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਛੱਪੜ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਆ ਸੜਕ ਆ ਗੰਦ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸੜਕ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਔਰ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਬੜਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੜਕ ਤੋਂ ਚੱਲਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇ ਨਾ ਸੀਵਰ ਦਾ ਪਾਣੀ ਸੀ ਬਲੌਕ ਦੇ, ਇੱਥੇ ਸੱਪ ਤੁਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ। ਨਮਸਕਾਰ ਦੋਸਤੋ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਹੌਟ ਨਿਊਜ਼ ਇੰਡੀਆ 'ਚ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਮਾਰ ਅਮਿਤ। ਘਰ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਦੇ ਹੀ ਹਰ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਇੱਕ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ 'ਚ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਉਸ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਕੜੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਬਾਅਦ, ਖੂਨ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਗਾੜੀ ਕਮਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਛੱਤ ਸਿਰ 'ਤੇ ਨਸੀਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇਨਸਾਨ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਘਰ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਔਰ ਉਹ ਘਰ ਉਹਦਾ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ ਇੱਕ ਡ੍ਰੀਮ ਹੁੰਦਾ। ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬੀਤ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਇੱਕ ਘਰ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਪਾਉਂਦੇ। ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸੁਪਨਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਦਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਆਪਾਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਇਲੀਗਲ ਕਲੋਨੀ 'ਚ ਘਰ ਨਾ ਬਣਾਈਏ ਜਿੱਥੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਮੱਸਿਆ ਆਵੇ ਅਤੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ, ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਨਜ਼ੂਰਸ਼ੁਦਾ ਕਲੋਨੀਆਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਕੱਟੀ ਗਈ ਕਲੋਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਸਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਪਲਾਟ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹ ਸੋਨੇ ਦੇ ਸੁਹਾਗਾ। ਪਰ ਉਹ ਸੋਨੇ ਦੇ ਸੁਹਾਗਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਵੀ ਇਹ ਉਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਟਰੱਸਟ ਵੱਲੋਂ ਕੱਟੀ ਗਈ ਇੱਕ ਕਲੋਨੀ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਐਵੇਨਿਊ, ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਛੱਪੜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਇੱਕ ਤਲਾਬ ਲਗਭਗ 10 ਫੁੱਟ ਗਹਿਰਾਈ ਦਾ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਤਲਾਬ ਜਿਹੜਾ ਛੱਪੜ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਔਰ ਦਲਦਲ ਵੱਕਣ ਇੱਕ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਪਲਾਟ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ ਦਲਦਲ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਵਿਚਕਾਰ ਇਹ ਕੋਠੀ ਹੈ।
इस कोठी के इधरले पासे भी प्लाट है ने और उधरले पासे भी प्लाट ने, पर अज हालात यह है भी ये प्लाटा कोई खरीदन वाला नहीं है और इस दे लई किते ना किते जिहड़ा कि जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट दे करप्शन भ्रष्टाचार और इत्थों दे अधिकारी जिहड़े जिम्मेदार ने। अज साडे नाल गल करन लई मौजूद ने मिस्टर जतिंदर मोहन शर्मा, जिहड़े कि बहुत लंबे समय तो जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट दे नाल फाइट कर रहे ने, अपने हक्कां दी लड़ाई लड़ रहे ने। इन्हां दे नाल ही साडे नाल इक वार फिर तो दर्शन सिंह जी, जिन्हां नूं तुसीं पहले साडे कई एपीसोड विच देख चुके हो। दोस्तों ये दो ओ शख्स ने जिन्हां दा जीवन हुण शायद मेरा ख्याल है भी इन्हां दा सवेर तो लैके शाम तक सिर्फ इक्को ही काम है, जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों की गई धोखाधड़ियां नूं लैके आम जनता नाल होए लोगों नूं जिहड़ा उन्हां नाल तक्का होया उन्हूं लैके इंसाफ दवाना। शर्मा जी बहुत बहुत स्वागत है तुहाडा हॉट न्यूज़ इंडिया च। शर्मा जी तुसीं कुछ दसोगे सानू भी है जिहड़ा असीं पिछे देख रहे हैं इस जगह बारे कुछ? सर आ रणजीत सिंह एवेन्यू है, इहदे पिछे जस्ट बैक लेन ते सूर्य एनक्लेव एक्सटेंशन 94.97 एकड़ कॉलोनी एक इंप्रूवमेंट ट्रस्ट ने 2011 दे विच कट्टी सी। इहदे विच 100 गज के प्लाट, 153 गज के, 200 गज के, 250 गज के, 356 गज के प्लाट कट्टे गए 17,000 रुपए गज के हिसाब नाल। जिन्हें एकमुश्त देता उन्होंने 5% डिस्काउंट मिल गया सी, जिन्हें किश्तां दित्ता उन्होंने विद ब्याज ला के तकरीबन 100 गज का प्लाट 20 लख का, 200 गज का प्लाट 40 लख का पिया। जदों 14 जून तक दी लास्ट इंस्टालमेंट सी, 6 इंस्टालमेंटा दे विच, ते जून 14 लास्ट इंस्टालमेंट आ मोस्टली लोगों ने जिन्हें देतियां। जदों उन्होंने कब्जा मंगया तो इत्थे आ के दस्या इन्होंने इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वाले कहिंदे जी इहदे विचों इदां दे कई ब्लॉक सी जिथे हाई कोर्ट का स्टे लगा होया सी, ईवन स्टे दे विच ही कट दित्ते इन्हां ने प्लॉट। मेरा अपना प्लॉट, मेरा प्लॉट 166D 200 गज का, जब मैं इत्थे आ के देखिया 14 विच इत्थे फसल खड़ी सी, ते जदों मैं इन्हां नूं एक एप्लीकेशन लिखी दित्ती कि मैनू पोजैशन दिता जावे, मैं पूरी पेमेंट करती है 39,72,000 ते मैनू पोजैशन दिता जावे, क्योंकि मेरी रिटायरमेंट सी 13 दे विच कि मैं गया मैं अपने सपनों का घर बनाना इत्थे। शर्मा जी कोई टेंशन ना लो, ए मेरी गल सुनो, तुसी इदा दिल ना भरो, जे दिल आपां ही हौला कर लिया तो मेरी गल सुनो, मैं मानदा तुहाडी पूरी उम्र की जमा पूंजी इस जगह पर लग गई, ये कुछ अधिकारियों तो कुछ जिहड़े सरकार दे जिहड़े नौकरशाह सी उन्हां वल्लों गलत मतलब एक तरह धोखा ही मैं कह सकदा कीता गया। बिल्कुल धोखा होया सर साडे नाल, अज 11 साल हो गए है असीं अपनी हार्ड एंड मनी इत्थे पैसा सारा लाया है। अज भी मैं जदों प्लॉट दा उन्हां नूं, उन्हां ने कोई ब्लॉक नहीं मन्ने, इत्थे कोई लाइटिंग नहीं है कच्ची। मैं थोड़ा थोड़े जिहा पिछे लियाना चाहना कि जदों 14 च कोई सानू नहीं कब्जा दिता गया तो सानू पता लगा कि मेरे वाले प्लॉट दे विच जिथे सारे उत्थे स्टे लगा होया, ते उस तो बाद 2015 दिसंबर दे विच इन्हां दा हाई कोर्ट दा माननीय हाई कोर्ट दा स्टे ऑर्डर टुटिया, तो असीं इत्थे आए इंप्रूवमेंट ट्रस्ट दे बंदे इत्थे सीगे। अज शहर दा सारा सीवेज दा पानी जिहड़ा इत्थे खेतां नूं लगदा सीगा ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੰਦ ਬੁੰਦ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾ 2 ਦਸੰਬਰ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਸ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਚਲੋ ਯਾਰ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਸ਼ਾਇਦ ਸੁਪਨੇ ਪੂਰੇ ਹੋ ਜਾਣ। ਥੋੜ੍ਹੇ ਦੇਰ ਬਾਅਦ 6 ਕੁ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਕਲੋਨੀ ਹਜੇ ਵਸੀ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਰਕ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ, ਮਤਲਬ ਜੇ ਪਲੋਟ ਡਿਮਾਰਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਪਲੋਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਰਕ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਆਪਣੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਮਸਲਾ। ਅਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਇਹਨਾਂ ਮਿੱਟੀ ਮੁੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਸੜਕਾਂ ਜਿਹੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਕੱਚੀਆਂ, ਇਨ ਦਾ ਮੀਨ ਟਾਈਮ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ SC ਸਾਹਿਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਲੋਨੀ ਕੱਟੀ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਕਲੋਨੀ ਦੇ ਜਨਮਦਾਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਚਲੇ ਗਏ। ਕੌਣ ਸੀਗੇ ਜੀ? ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਉਹ ਮਿਸਟਰ ਮੁਕੁਲ ਸੋਨੀ ਸੀ ਜੀ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ। ਮੁਕੁਲ ਸੋਨੀ ਜੀ, ਉਹੀ ਮੁਕੁਲ ਸੋਨੀ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ 500 ਕਰੋੜ ਦਾ ਘਪਲਾ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋਇਆ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ 100 ਕਰੋੜ ਦਾ ਇੱਥੇ ਇਸ ਕਲੋਨੀ 'ਚ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਮਾਨਯ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦਾ ਸਟੇ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਪਲਾਟ ਕੱਟ ਕੇ ਦੇ ਦਿਓ ਅਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲਓ, ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਧੋਖਾ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਕਿੰਨੇ ਪਲਾਟ ਹੈਗੇ ਨਹੀਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ? ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਚ ਤਕਰੀਬਨ 431 ਪਲਾਟ ਸੀਗੇ ਜੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਈ ਬਲੋਕ ਐਸੇ ਸੀਗੇ
एक 150 गज का ब्लॉक से जिसे स्टे लगा हुआ सगा उत्थे इन्होंने नहीं कट्टे। इन्होंने कहता कि जी तुसी जे एप्लीकेशन मनी सन दिती है जे वापस लेना चाहते हो ले लो नहीं तो असं जो स्टे टुटेगा उदो कर देवे कट्ठा ब्लॉक सी। शर्मा जी 431 प्लॉट अगर एवरेज आप गल करिए लगभग इस जी डिवेलपमेंट प्रोजेक्ट सीगा ये कि मतलब अमाउंट इनवॉल्व होएगी यानी कि एक प्लॉट की अगर कीमत आप एवरेज ला लीए। सर मैं रफरी मेरे ख्याल 1800 करोड़ बनता है मेरे हिसाब नाल। सो 1800 करोड़ का एड्डा वड्डा प्रोजेक्ट जिहड़ा केवल कागजा ते ही उसार दिता गया और हाई कोर्ट के मानयोग हाई कोर्ट के स्टे के बावजूद दोस्तों तुसी देखो किस तरह खून पसीने की कमाई करके अगर एक आदमी सारी उम्र नौकरी करता है नौकरी करन तो बाद जिहड़े उन्हूं पैसे मिलते ने अपनी मेहनत दे सारी उम्र की जिहड़ी उहदी पेंशन लगती है जिहड़े उन्हूं फंड्स आते ने उस तो बाद बंदा सोचता है भी चलो हुण मेरा एक सपना पूरा हो जाए मैं किन्नी देर किराए दे घर ते रह लिया हुण मैं एक अपना घर बना लवां। तो उनके भी मुकुल सोनी जी वर्गे जिहड़े एसी सीगे जिहड़े कि जिन्हां जन्मदाता कहा जाता उन्होंने किस तरीके दे नाल सरेआम ठगी मारदे होए सरकार दे नाल भी धोखा किया आम जनता नाल भी धोखा किया। तो ये तुसी फिर कभी ये नहीं कोशिश की भी मुकुल सोनी उन्होंने खिलाफ़ भी बाई नेम कंप्लेंट दी जाए भी जिन्होंने तुहानू सारयां नू नेरे च रख्या बतौर एक एसी उन्हां दी भी तो जवाबदेही बनती है। सर जवाबदेही तो सारे की बनती है उस टाइम तो एक्सीएन सके उस टाइम तो ईओ सके सारे जवाबदेही बनती है पर असी अपने असी तो अपनी परेशानी फसे हुए थे कि तुसी इन्ने क दिमागी तौर पर परेशान हो गए भी तुहानू सुझिया ही कुछ नहीं। सर साढ़े बच्चे कहिंदे आ कहिंदे तुसी पापा बैंक दे तुसी एडे अफसर रिटायर हो गए तो तुसी लोगों इन्ने काम करते रहे तो तुहानू पता ही नहीं लगा कि आ कॉलोनी कट्टी है की है जिसे मतलब स्टे लगा हो स्टे दे प्लॉट कट दे मैं तो इन्ना वड्डा मैं सुने कुछ नहीं कितने जे मतलब शर्मा जी देखो कितना कितने तुसी सारी उम्र अपनी बैंक की जॉब की है एक वाइट कॉलर जॉब और एक बड़ी रिस्पैक्टेबल जॉब की है कितना कितने देखो थोड़े मन च तो यह भी थोड़े को एक जिहड़ा ट्रस्ट सी ट्रस्ट जेंडर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट और पंजाब गवर्नमेंट का ट्रस्ट सी ना जी सरकार का एक अदायरा और सरकार खुद जिदे इनवॉल्व होए वो तो बड़ा इस तो बड़ा विश्वास किसी को बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल ट्रस्ट मैं क्या लोग जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट अपना ट्रस्ट खो चुके हैं असं तो अपने बच्चों को भी कहता है कि तुम अगे भी कहना कभी भी जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट या सरकारी अदारे तो प्लॉट नहीं लेना प्राइवेट जो बिल्डर कर देना पहले सड़क बना सीवेज पाँदा कोठियाँ बनता पानी अपने पानी के पाइप पाँदा लाइटा लगा मैं अज तक 11 साल के इस कॉलोनी लाइट तक एक दीवा तक नहीं जलिया जिथे ट्रस्ट ने 1000 करोड़ पैसा इकट्ठा कर लिया इन्होंने इस कॉलोनी नहीं साढ़े को बैंक तो भी लोन लिया इन्होंने सानू नहीं समझ लग कितने गए हैं कि आ पार्क बनाने की पहला लोड़ सी कि पहला प्लाट कट्टन की लोड़ सी। मतलब शर्मा जी एक तरीके नाल तो यह गल हो गया भी असी ट्रस्ट शब्द ही जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट चो कट दईए क्योंकि ट्रस्ट नाम की ट्रस्ट यानी विश्वास ट्रस्ट वो कोई संस्था नहीं कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं कोई महकमा नहीं बल्कि ट्रस्ट का मतलब विश्वास जिहड़ा विश्वास लोगों ने जे आई टी टी फॉर ट्रस्ट देखा वो ट्रस्ट सीगा इन डिसट्रस्ट दे विच और फ्रॉड दे विच बदल गया जलंधर इंप्रूवमेंट फ्रॉड है होया ना कि ट्रस्ट लोगों नू दिता गया बड़ी वड्डी एक गल है। तो ये मतलब जिदा जो माहौल इत्थे देखने मिल रहा है इन्नी गंदगी इन्ना बुरा हाल और यह मैं हैरान हाँ जिहड़े कोठी वाले भाई साहब हैगे ने इन्हां दे सवेर शाम की बीतदी होगी ये तो नरक ही भोगदे पे ने। आ तो सर मैं एक बार इतों आ रहा सी मेरे ना तकरीबन 10 दिन में विजिट हो जाती इतने कोई शायद कि इंप्रूवमेंट शुरू कर देन शायद कर देन कोई बंदा लगा हो काम तो इतने तो एस जो सीवरेज ब्लॉक से सीवर का सारा शहर का सीवर का पानी इतने आता है और सीवर इतने ब्लॉक सेगा इतने उन्होंने फुहारा चौंक कहते हैं ये चो सीवर सारा ओवरफ्लो हो रहा है ओवरफ्लो होकर पहला रणजीत सिंह एवेन्यू जी कोठिया के इन्होंने फिर जी इंप्रूवमेंट कच्ची सड़क बनी हुई है सूर्यन किले ज्वाइनिंग सड़क इन्होंने सड़क कट के आ सारा पानी उधर चला गया हूँ तो मैं डी ब्लॉक भी दिखावगा जिथे 10-10 फुट पानी खड़ा है वो ना इन्ना गंदा इन्ने इदा यही हाल है जो इतने है वो बच्चों ने और बड़े बड़े ड्रम अद्धे कट के ना बोटिंग स्पेस बनाया हुआ है। चलो फिर आप इदा करते हैं शर्मा जी अपने दर्शकों इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों जिहड़ा सीवरेज के पानी के बनाया बोटिंग क्लब है वो जरूर दिखाने आओ चलीए मेरे पिछे सारी तुम सड़क देख रहे हो जी सड़क के उपर मैं चल के आ रहा सो कॉल्ड सड़क इतने डी ब्लॉक का एक नंबर कोठी शुरू होंगी एक नंबर प्लॉट शुरू होंगे इतों
डी ब्लॉक की शुरुआत इतों एक नंबर 356 गज के प्लॉट शुरू होंगे है। इतने लोगों ने 60-70 लख रुपया दिता, 17,000 रुपये गज ना 356 गज का देख लो कि पैसा बनता है। एक एक प्लॉट का उन्होंने पैसा गया है। तो एक पास छप्पड़ है, एक पास आ सड़क से आ गंद है, मतलब सड़क का पता ही नहीं लगता कितने हैगी है। और शर्मा जी सानू बड़ा ध्यान नाल सड़क तो चलना पै रहा, बड़े निकल सी पिछे देखना सीवर का पानी से ब्लॉक इतने सप तुरते फिर नज़र आए बहुत सानू। सो दोस्तों अज की डेट के लखा करोड़ा रुपया कॉलोनाइजर जिहड़े प्राइवेट कॉलोनाइजर जिन्हां नूं असी चोर डाकू भी कह दिंदे आ सरकार वल्लों भी आपां कहिंदे आ, और सरकार नूं करोड़ा रुपये का रेवन्यू का चूना लांदे ने, उन्हां लई कानून सारे बना दिते भी वह पहले इंज करन इन्ने पैसे जमा कराण फिर वह प्लाट वेच सकते ने। तो इंपरूवमेंट ट्रस्ट लई कानून कित्थे गए, दोहरे मापदंड क्यों क्यों, ये कानून जिहड़ा हैगा ये सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट लोगों लई बनया, और सरकारी अदारे जिन्नी मर्जी चाहे धोखाधड़ी करन लोगों लुट्टन उन्होंने पैसे एक तरीके गबन ही कर लिया उन्होंने, क्योंकि उन्होंने दिता ही कुछ नहीं, कागजा च प्लाट देता रजिस्ट्री उन्होंने देती तो भाई जगह भी दो जिते वह बना सकन अपना मकान, वो जगह के नाम तो तुम किया कख नहीं। यह मैं दिखाना चाहूँगा भी नाल जी कोठी असी तुम दिखाई सी स्टार्टिंग दे विच, देखो किस तरीके दे नाल इस कोठी के मालिक के विचारे की की दुर्दशा हैगी है, बई वो किदा छप्पड़ के पानी के कलौती कोठी उन्होंने बनी पई है। उन्होंने शायद सोचा नहीं होगा कभी लाइफ के इन्ना वड्डा धोखा जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों किया जाएगा। दोस्तों बहुत ही भयानक तस्वीर हैगियां, दिल नूं चीर देने वाली तस्वीर जिहड़ियां असीं तुहानूं दिखा रहे हैं इत्थे, भी इत्थे किस तरीके नाल कोई बंदा आके वस सकदा है। मैं अपने कैमरामैन नूं रिक्वेस्ट करूँगा भी तरुण जी तुसीं प्लीज़ ये जिहड़े बिजली के खंभे लगे ने ये भी जरूर दिखाओ, लाइटां नहीं जगदियां, खंभे लाते उन्होंने तो मेन रोड के खंभे डिगे आ तो लाइटां भी लाग लै गए कई बंदे। सो दोस्तों ये तुसीं देखी जगह असीं हुण तुहानूं होर भी अगे दिखाने जी। दोस्तों इस वेले असी खड़े आ सूर्या इनक्लेव एक्सटेंशन दे अंदर, बड़े ही ब्यूटीफुल और जिहड़ा कहिंदे आ एक वर्ल्ड क्लास स्विमिंग पूल जिहड़ा कि जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों मैंबरां नूं जिहड़ा इत्थों दे अलॉटी सी उन्हां दे प्लाटां दे विच जिहड़ा निर्माण किया गया इस स्विमिंग पूल का, जिहड़ा कि पूरे शहर का जिहड़ा सीवरेज का गंदा पानी है वो इत्थे लिया गया स्पैशल, और ये स्विमिंग पूल डिवेलप किया गया, और इत्थे इन्होंने कहा भी इत्थे जिहड़े लाटी ने वो अपने अपने घरों किश्ती लिया के इत्थे बोटिंग का आनंद लैन, क्योंकि प्लाट के उपर इत्थे तुसीं निर्माण तो कर नहीं सकते क्योंकि ये जिहड़ा सारा पैसा हैगा ये मुकुल सोनी जिहड़े जिन्हां दे गल कीती गई है एसी साहब जिन्हां दे उपर इल्ज़ाम लगे ने, असी भी उन्हां दा बयान लैण लई बहुत बार कोशिश कीती पर उन्होंने कभी भी बयान देना ठीक नहीं समझिया, और इस वेले पंजाब दे विच ओह बहुत ही हाई पोस्ट दे उपर बैठे ने भी जिन्हां दे अंडर पूरे पंजाब दे जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वर्गे बाकी ट्रस्ट और ईवन कि कारपोरेशन का भी बहुत काम उन्हां दे कंधियां दे उपर सारा भार उन्हां दे उपर सरकार वल्लों दिता गया है, बावजूद इस दे कि उन्हां दे खिलाफ़ 500 करोड़ रुपए दे घपले की शिकायत भी चल रही है जिहड़ी कि बार बार शिकायतकर्ता वल्लों विद प्रूफ दिती जांदी आ पर कोई कार्रवाई नहीं हुंदी। शायद पंजाब की भगवंत मान सरकार ने इन्ना ब्यूटीफुल जिहड़ा नज़ारा जिहड़ा नहीं देखिया, क्योंकि अगर देखिया हुंदा तो इत्थे हुण तक टूरिज़म भी डिवेलप हो जाना सीगा, और इत्थे लोकां ने आना सी और लोकां ने कहना सी जरा मुस्कराइए आप जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट द्वारा विकसित की गई स्कीम सूर्या इनक्लेव एक्सटेंशन में खड़े हैं। सो दोस्तों ये मुस्कुराने वाली गल है कि गुस्सा खाने वाली गल है, ये मुस्कुराने वाली गल है या सरकार नूं कोसन वाली गल है, इंदा फैसला तुसी खुद करो और देखो भी ये जिहड़ा नज़ारा है ये अखां नूं किस तरह का लगता है, और असी इत्थे किद्दां खड़े हाँ, किन्नी बदबू च असी इत्थे खड़े हाँ, और किस तरह मजबूरी वश इत्थे खड़े हाँ, पर साडा जिहड़ा पत्रकारिता दा धर्म है वह सानू मजबूर करता है कि असी ये तस्वीरां तुहाडे तक लैके आईए तां जो तुसी ये तस्वीरां देखो ये सच्चाई देखो भी कल नूं किसी भी सरकार की बनाई स्कीम नूं तुसी कदी भी अपनायो ना, कोई भी तुहानू लख अष्टाम ते लिख के दे दे जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों तुहानू असी सोने दे महल दे रहे बना के ते तुसी 5 पैसे ना लायो, कल नू ए हाल तुहाडे नाल भी हो सकदा। सर आ 100D ब्लॉक है सूर्यन गिल एक्सटेंशन 94/97 एकड़ स्कीम का, तो ये एक साइड तो 200 गज के प्लॉट है,
तो पल्ली सेठ से 250 तो 356 गज के प्लॉट्स है। तो मेरा प्लॉट इस ब्लॉक के 166D। तो जो मैं प्लॉट अलॉट किया गया 2011 से 2014 तक पूरिया किश्तें देती, मैं अपनी मतलब हार्ड अर्न मनी जी मेरे इन्नी मेहनत ना कमाई हुई पैसे सारे कि चलो अपना घर बन जूगा, कि मैं 2013 रिटायर हो रहा, रिटायरमेंट बाद हर बंदे नू घर चाहिए अपना। तो इतने मैं जो प्लॉट लिया 166D मैंने दसया गया कि इतने है। तो जो तो मैं सारिया किश्तें फटाफट पे कितने चा नाल कि मैं अपना घर बना सकाँगा, पर मैं मतलब मेरा दिल टुट गया जो मैं उत्थे जीता। तो मेरे उन्हें पिछे रिपोर्ट की गई कि यह प्लॉट का कब्जा असी नहीं दे सकते। मैं पूछा क्यों नहीं दे सकते, उन्होंने फिर पूछा कि क्यों नहीं दे सकते, क्या उसके विच रिपोर्ट की हुई है। मैं कापी उतों लिया इंप्रूवमेंट दोस्तों ने रिपोर्ट की गई है कि इतने LAC तो सानू कब्जा नहीं मिलिया, तो इतने फसल लगी हुई है। दोस्तों मे जिसे फसल लगी है LAC तो कब्जा नहीं मिलिया, तो सानू तां भी पता लगे कि माननीय हाईकोर्ट का इतने स्टे ऑर्डर भी सीगा। ईवन स्टे ऑर्डर भी तुम एड्डा ब्लॉक करता दस प्लॉट इधर नू है, 10-20 प्लॉट है एक ब्लॉक, आ एक ब्लॉक की सिर्फ कहानी है। उस तो बाद 356 गज भी इदा ही जिते इन्होंने कट्टे प्लॉट, मतलब ठग गए सानू दिन दिहाड़े सानू ना इंप्रूवमेंट उसने इस गौरमेंट ने ठग दिया। उस अकाली सरकार आई है उन्होंने कुछ नहीं किया, कांग्रेस सरकार आई है 5 साल असी रगड़ दे साड़ी जुत्तियां कस गए इंप्रूवमेंट उसके चक्कर मार मार के, लीडर चक्कर मार मार के, चंडीगढ़ चक्कर मार मार के। तो चंडीगढ़ माननीय मंत्री मिले उस टाइम पर जो निकाय मंत्री थी, उन्होंने इंश्योरेंसा दवाइया, उन्होंने CBO इंक्वायरियां कराती, विजिलेंस इंक्वायरी कराती, पर रिपोर्ट हो कुछ नहीं, रिपोर्ट नील। तो जेडे SC साहब न जिन्हें SD ड्राइंग पास करने वाले कलोनी कट्टन वाले, वो आप इतों प्रमोशन लैके चंडीगढ़ बैठ गए, उन्होंने एक किस्म का गौरमेंट ने रिवार्ड देता, शाबाश शाबाश सोनी साहब तुम जे जे बजुर्ग आदमी इस स्कीम से मोस्ट बजुर्ग आदमी है, तुम उन्होंने चंगा एलोरमेंट दे के चंगे सपने दिखा के उन्होंने सपने तुम चकना चूर कर दिते है। पता नहीं किन्ने बंद बाधा लगनिया उन्होंने बंद जिन्होंने यह स्कीम बनाई है या जिन्होंने सीनियर बंद धोखा किया। अज मैं भी हूँ 70 साल के करीब हो चलना, तो की कसूर है मेरे मेरे बच्चे कहते तुम सारी उम्र की कमाई इतने लगते की खट्टा की तुम तो थोड़ा सू सोचना चाहिए सी पापा कि देखना चाहिए इसे कि कलोनी का की हाल की है। तो मैं तो रब दे छड़े मैं कह देर है दुरुस्त है इन्होंने बंदे नूं सजा मिलनी चाहिए है ताकि असी दे सकीए कि जे सानू तुसी 15 साल इन्नी सानू तड़फाया है साढ़े बच्चों तो सानू सुनने नूं गल्लां मिल गई हैं जी, असी इन्ने इन्ने लोगों नूं कमांड करते रहे, अज साढ़े फैमिली वाले सन कहते कि तुसी इन्हां कोल बेवकूफ बन गए, आ कलोनियां ने ना हाल किया, इंप्रूवमेंट उसने हाल किया, उत्थे जाओ कि मिलता नहीं। मैं उन्होंने रिक्वेस्ट की EO साहब SC साहब XM साहब कि इन्होंने सारा स्टाफ बदल दिया, जोड़े स्टाफ न जोड़ा स्टाफ पहला सगा उन्होंने थोड़ा बहुत आइडिया सगा कि कितने की चीज़ है किन्नी रही है की चीज़ है। आ गौरमेंट आई इन्हें सारे दोनों XM बदलते SC बदलते और नवे SC है उत्थे गए मैं बैंक उन्होंने को ऑफिस के केंद्र देख के केंद्र सानू तो सर इतने स्कीम नहीं पता। मैं उस कोई कहता लुधियाने आ रहा है, कोई कहता अमृतसरों आ रहा, मैं उन्होंने घंटा ला के स्कीम समझाई क्योंकि मैं 2011 का सफर हाँ, मैं स्कीम का एक एक चीज़ पता है कि कितने सा धोखा होया। उस तो बाद मैं क्या सर कि उत्थे चक्कर मार के देखो तो सही, जिथे ट्रस्ट ने 1800 करोड़ रुपया लोगों से लुटिया उत्थे आके देखो तो सही हाल की है। आ जनता जनता कभी माफ़ नहीं करेगी, हुण सानू बड़ी उम्मीद है कि जी आ सरकार आई है, हैं जी आम बंदे सरकार है साढ़े, असी विधायक मौजूदा विधायक साहब नूं मिले हाँ, उन्होंने भी इंश्योरेंस दिती है सानू, असी उन्होंने इंश्योरेंस तो लगता भी है कि कुछ होएगा, पर असी अज सरकार तो उम्मीद करते कि जिहड़े पुराने बंदे जिहड़े सानू धोखा दे गए जिहड़े सानू अज दर दर दे ठोकरा खाने मजबूर किए किराए ते लोग बैठे है मकानों के अपने कोल पैसे खर्च कर इंप्रूवमेंट उसकी स्कीम के किराए ते रहिंदे पए 10-10 साल के, उन्होंने की कसूर किया, उन्होंने उन्हें कोई गुनाह किया तो 30-40 लाख रुपए दे गए, तो उन्होंने एक्शन लिया जाए ताकि उन्होंने पता लगे कि अगे किसी नूं किसी सीनियर सिटीजन नूं या किसी गरीब आदमी तंग करके की हाल होता, उन्होंने भी थोड़ा सेक लगना चाहिए। दोस्तों देखी तुसी दुर्दशा
जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों डिवेलप की गई लगभग 1800 करोड़ रुपए की लागत वाली डिवेलपमेंट स्कीम सूर्या इनक्लेव एक्सटेंशन जिथे कि असी डी ब्लॉक के सामने खड़े हाँ और मैं कैमरामैन कहूँगा भी ये तुम दिखाएंगे भी ये जड़ा स्विमिंग पूल डिवेलप किया जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट ने लोगों के प्लाटा के उपर ये सारे प्लाट है बेसिकली कोई तालाब नहीं है पर तालाब का रूप दे दिता गया ता जो जलंधर के टूरिज्म लिया जा सके क्योंकि उदा तो टूरिज्म शहर जलंधर लग्या इंप्रूवमेंट ट्रस्ट के अधिकारियों भी इतने इन्ना नहीं है पर उन्होंने सोचा भी खूबसूरत जहा एक तालाब बनाया जाए दलदल का सीवरेज के पानी का ताकि इतने लोग आके देखन और देखो बिच बोट्स तो पीली पीली किश्तियाँ जिथे कि इतने बच्चे भी बिच आते रहे ने और इतने आ देखो कितनी सुंदर सुंदर तुम देख रहे हो जड़िया चिड़िया और बर्ड्स जड़िया माइग्रेटरी बर्ड्स मैं लगता कि यूएसए तो शायद आई हैं जड़िया इतने जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट का ये पौंड आनंद लै रही हैं देख रहे हो तुम। सो ये बड़ा एक अच्छा नज़ारा हैगा जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों जड़ा विकसित किया गया जड़ा एक स्कीम है। और दोस्तों मैं ये गल कहना चाहूँगा तुहानू बई अगर इस तरीके दे ही जेड़े काम है जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों किए जाते रहे तो वह दिन दूर नहीं है जदों जलंधर की जिहड़ी सारी जनता है उन्हां च शायद इन्ना कु रोष भी पैदा हो सकता है कि ये जलंधर ये जिहड़ी आंच है वो चंडीगढ़ बैठी जिहड़ी सरकार है पंजाब सरकार उन्हां दे बूहे तक भी पहुँच सकती और उन्हां दी जिहड़ी तपिश और गर्मी है वह जिहड़ा सेका है ये सरकार नू भी जिहड़े आगामी नगर निगम चुनाव हो रहे उहदे च झेलना पै सकता है क्योंकि होर कितों वोट उन्हां दे खिलाफ जावे ना जावे पर खास तौर पर जिहड़े अलाटीज़ ने उन्हां दे परिवार ते तैयार कर चुके ने बई इस सरकार नू वोट नहीं पानी जे उन्होंने इन्हां दे हक्कां दी जिहड़ी लड़ाई है उस दे विच उन्हां नू इंसाफ नहीं देना। दोस्तों असी लगातार तुहानू जलंधर इंप्रूवमेंट ट्रस्ट वालों किए गए कारनामिया की झलक दिखाते रहे हैं दिखा रहे हैं और असी उम्मीद करते हाँ कि भी तुसीं भी वध तो वध इस वीडियो नू लाइक करो शेयर करो ता जो ये वीडियो सीधा सरकार तक पुज सके और उन्हां दीआं जिहड़ीआं अखां बंद हैगीआं कुछ भ्रष्ट अधिकारियों वालों पैसों के नाल जिहड़ीआं अखां बंद कीतीआं गईआं खुल सकन। असी जल्दी ही तुहाडे कोल सूर्या इनक्लेव एक्सटेंशन का दूसरा पार्ट लैके हाज़र होवांगे। तुसीं साडे नाल बने रहो देखते रहो हॉट न्यूज़ इंडिया। नमस्कार।